Hello and welcome back to this channel. Dear students, this topic is solved problems of Fourier transform. We'll be solving numericals using properties of Fourier transform. Before this, I have created two videos related to Fourier transform. One is Fourier transform of standard signals. Second is proofs of the properties of Fourier transform. Do watch both the videos so that these concepts will be more clear to you. So without wasting the time, let us start today's session. I have made a list of properties. देखो ये पूरे properties नहीं है जो numerical solve करने के लिए important properties है. I have made the list of those important properties. We'll discuss all these properties while solving the numericals. एक concept याद रखना है. Fourier transform में हम लोग ऐसे notation use करते हैं. X of t अगर signal है तो इसका Fourier X of f से denote करते हैं. कोई भी property में हम लोग ऐसे लिखते हैं J 2 pi f. You can well replace every J 2 pi f by J omega because we know the well-known relation omega is 2 pi f. तो किसी भी property में, किसी भी standard equation में ये technique आप use कर सकते हैं wherever it is required. Apart from properties, मैंने 5 properties लेके, we will discuss these properties while solving the numericals. Apart from this, I have written some important formula, जैसे u of t का Fourier है 1 by j 2 pi f, e raised to minus at u of t का Fourier है 1 by j 2 pi f plus a rect of t by capital T, ये rectangular signal का Fourier transform है, it is at sinc, S-I-N-C, sinc of f t, ये हमने already proved है, देखो numerical solve करते वक्त, we will be using these things as a standard formula, ये derive नहीं करने, separate अगर question आता है इसके ऊपर, तभी ये derive करने, alright, so let us jump to the first numerical. Suppose question is calculate Fourier transform of x of t is equals to u of t minus 3. अब देखो properties use करके numerical solve करना है तो इसके लिए कुछ tricks चाहिए that I am going to explain you in this video. ऐसे सोचना है given signal is u of t minus 3. अपने पास एक तीन standard signal है. So, पहला जो standard formula है, वो applicable हो सकता है, it is u of t, इसका Fourier होता है 1 by j 2 pi f और 1 by j omega, अभी अभी मैंने explain किया, 2 pi f is same as omega, okay, लेकिन यहाँ पे u of t minus 3 दिया है, तो कैसे सोचना है, related to this, what is the basic signal is u of t, देखो, जो given equation है, उससे related formula का list लिखा है मैंने, ये compare करना है, तो इससे related standard basic signal ये होगा u of t, उसका Fourier हमें पता है, this is known Fourier, which is 1 by j 2 pi f, जैसे मैंने अभी अभी बताया, 2 pi f के बदले में आप omega भी लिख सकते हो, quite valid, अब ऐसे सोचना है, ये मैंने u of t का formula लिखा, which is standard formula, लेकिन मुझे u of t minus 3 का Fourier चाहिए, अब I have the list of properties. इसमें देखो कौन से property में t minus something आया है, t minus या t plus, जैसे यहाँ पे u of t minus 3 है, मतलब bracket में t minus t 0 वाला property applicable होगा. This is called time shifting property. अब exam में कैसे करना है? You need to write the statement of time shifting property, which is x of t minus t 0. Its Fourier is e raised to minus j 2 pi f t 0 into x of f. ये time shifting property का statement है, मतलब equation है. Now listen carefully. देखो ये part I know it is tough part, लेकिन अब ये conceptual है. एक बार concept clear हो जाएगा तो you will be in a position to solve any numerical. अब देखो ये property मैंने लिखा है, मुझे Fourier चाहिए u of t minus 3 का, मतलब t 0 का value होगा 3. x of f क्या है, ऐसे सोचना है, ये equation लिखते वक्त, what is the basic signal related to this, ये signal है, मतलब हर step में basic signal, मतलब पहले step का जो Fourier का answer है, वो use करना है, so I will directly make use of this property, देखो यहाँ पे u of t minus 3 का चाहिए, मतलब t 0 का value 3 है, property देखो, क्या है, e raised to minus j 2 pi f, अब t 0 का value put करने, t 0 is 3, so I will write into 3 into x of f है. X of f एक notation है. X of f क्या indicate करता है? Fourier transform of given signal. अब जैसे मैंने बताया, इससे लिए पहले part का जो answer है, मतलब standard signal का answer है. This term I will treat it as x of f. ऐसे याद रख लो. X of f एक notation है. उसके बदले में क्या put करना है? जो step पे आप हो, उसके पहले step का जो answer है, that is x of f. So into 1 by
j2πf. So simply it is e raised to minus j6πf, 3 into 2, 6, divided by j2πf. This is the answer of Fourier transform of u of t minus 3. Next problem. Question is, calculate Fourier transform of x of t is equals to d by dt of e raised to minus 2t u of t. अब हमेशा ऐसे सोचना है कि do I have any basic signal related to the given equation? तो मैंने basic signal के तीन important formula लिखे. So we have the ready-made formula. तो जो ready-made formula है वो पहले exam में लिख के रखना है. It is e raised to minus at u of t. Its Fourier is 1 by j 2 pi f प्लस ए. बहुत सिंपल है. यहां पे अगर प्लस साइन होता है तो यहां पे माइनस साइन आएगा ऐसे. ओके, अब ऐसे सोचना है, स्टेप वाइज ये न्यूमेरिकल सॉल्व करना है. ये फॉर्मूला मैंने लिखा, जो स्टैंडर्ड फॉर्मूला अवेलेबल है वो आई हैव रिटन इट एज इट इज. उसके बाद सिर्फ ये टर्म कंसीडर कर लो. सो यूजिंग दिस फॉर्मूला आई कैन राइट ई रेस टू माइनस टू टी यू ऑफ टी. इट्स फोरियर इज, देखो यहाँ पे सिर्फ ए का वैल्यू चेंज है, बाकी सब एज इट इज है. सो इट्स फोरियर विल बी 1 बाय जे 2 बाय एफ प्लस 2. अब मुझे चाहिए डी बाय डी टी ऑफ दिस टर्म. तो इसके लिए प्रॉपर्टी यूज करना है. प्रॉपर्टी का लिस्ट देखो, डी बाय डी टी कौन से प्रॉपर्टी में अवेलेबल है. इट इज अवेलेबल इन प्रॉपर्टी नंबर 4. सो आई विल फर्स्ट राइट द प्रॉपर्टी. इट इज डी बाय डी टी ऑफ एक्स ऑफ टी. इट्स फोरियर इज j 2 pi f into x of f. तो मुझे चाहिए d by dt of e raised to minus 2t u of t. इसका फोरियर मुझे कैलकुलेट करना है. मेक द थिंग सिंपल. मैंने कैसे बताया, x of f क्या लिखना है, जो पहले स्टेप का है, जो स्टेप पे हम लोग हैं, इसके पहले का जो स्टेप का आंसर है, ट्रीट इट एज x of f. तो पहले मैं x of f का वैल्यू पुट करता हूं. इट इज 1 by j 2 pi f plus 2. जैसे मैंने बताया x of f मतलब इसके पहले स्टेप का आंसर. इट इज रिटन एज इट इज. इट शुड बी मल्टीप्लाइड विद j 2 पाई f. प्रॉपर्टी देखो, d by dt of x of t. इट्स फोरियर इज j 2 पाई f into x of f. सो यहां पे मैं लिखता हूं j 2 पाई f. फाइनल आंसर आप ऐसे भी लिख सकते हो, e raised d by dt of e raised to minus 2t u of t. मेक अ बाई डायरेक्शनल एरो. इट इंडिकेट्स फोरियर j 2 पाई f अपॉन j 2 पाई f plus 2. This is the answer of given numerical. Next problem. Calculate Fourier transform of x of t is a sin omega naught t u of t. अब मैंने Euler's identity लिख के रखे. These are the identities, mathematical identities. जैसे sin theta है, उसका identity होता है e raised to j theta minus e raised to minus j theta upon 2j. Cos theta का होता है e raised to j theta plus e raised to minus j theta upon 2. अब इसके लिए मैं पहले सिंप्लीफाई करके लिखता हूं इक्वेशन. सो आई विल बी मेकिंग यूज ऑफ दिस आइडेंटिटी. फर्स्ट आइडेंटिटी, ए कांस्टेंट है एज इट इज. देखो ये अपॉन 2j, इसलिए मैं यहां पे ऐसा लिखता हूं a by 2j. और ये ब्रैकेट में लिखता हूं e raise to j थीटा है, मतलब यहां sin थीटा का फॉर्मूला है. यहां पे sin ओमेगा नॉट t है, तो ये आएगा e raise to j ओमेगा नॉट t minus e raise to minus j ओमेगा नॉट t अपॉन 2j है, ये मैंने बाहर लिखा. और ये u ऑफ t इनटू u ऑफ t, ये एज इट इज रहेगा. बहुत सिंपल है. देखो यहां पे थीटा है, यहां पे ओमेगा नॉट t है, मतलब थीटा इन दिस केस इज ओमेगा नॉट t. वही सिर्फ वैल्यूज मैंने फॉर्मूला में पुट किए हैं. लेट अस मेक इट मोर सिंपल. ये ऐसे लिखता हूं मैं a by 2j एज इट इज e रेस टू j ओमेगा नॉट t u ऑफ t माइनस ई रेस टू माइनस जे ओमेगा नॉट टी यू ऑफ टी. नाउ यू कैन वेल मेक यूज ऑफ प्रॉपर्टीज फॉर सॉल्विंग दिस न्यूमेरिकल्स आफ्टर दिस पार्ट. लेकिन ऐसे सोचना है, अगर अपने पास कोई स्टैंडर्ड फॉर्मूला अवेलेबल है सो दैट विल बी मच इजियर. मतलब पहले हमेशा प्रेफरेंस देना है, कोई स्टैंडर्ड फॉर्मूला अवेलेबल है क्या. वो अवेलेबल है तो डायरेक्टली यूज कर लो, नहीं है तो प्रॉपर्टीज यूज करना है. ऑलराइट, अगर प्रॉपर्टीज यूज करना है तो आई विल प्रेफर दिस प्रॉपर्टी. जहां पे ये मैंने लिखा है ई रेस टू जे ओमेगा नॉट इन टू एक्स ऑफ टी, ये वाला प्रॉपर्टी यूज करेंगे. लेकिन अपने पास ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, देखो इसका क्या आंसर लिखा है e raise to minus at u of t. इसका फोरियर है 1 by j 2 pi f plus a. सेम आंसर आई कैन राइट इट एज 2 pi f मतलब ओमेगा j ओमेगा प्लस a. एग्जाम में क्लिक कैसे होगा, बहुत सिंपल है. यहां ओमेगा के टर्म्स में दिया है ना, तो जो फॉर्मूला अपने पास है जहां पे हमने 2 pi f लिखा है वो ओमेगा के टर्म्स में लिखेंगे. दैट विल बी मोर सिंपल.
तो एग्जाम में लिखते वक्त पहले ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला लिखना है यहाँ पे, उसके बाद डायरेक्टली मैं लाप्लास ट्रांसफॉर्म फूरियर ट्रांसफॉर्म लिखूंगा। देखो इसके बाद फूरियर ट्रांसफॉर्म लिखना स्टार्ट कर रहे हैं, जैसे मैंने बताया यहाँ पे आप ये फॉर्मूला लिखोगे जो यूज कर रहे हो, जिसके बाद फूरियर आता है वहां पे नोटेशन एक्स ऑफ एफ लिखना है। यहाँ तक एक्स ऑफ टी था, यहाँ इसके बाद हम लोग फोरियर यूज कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पे एक्स ऑफ एफ आ गया, ए बाई टू जे कॉन्स्टेंट है एज इट इज। अब देखो ये फॉर्मूला कैसे यूज करना है, यहाँ पे ई रेस टू माइनस एटी है तो आंसर में आता है 1/j ओमेगा प्लस ए, अगर यहाँ पे प्लस एटी होता तो यहाँ पे माइनस साइन आएगा 1/j ओमेगा माइनस ए ऐसे। अब ये ई रेस टू माइनस एटी है, यहाँ पे देखो पहला टर्म देखो ई रेस टू जे ओमेगा टी है, मतलब ई रेस टू जे ओमेगा टी ये टर्म है, इससे रिलेटेड फॉर्मूला के टर्म्स में ई रेस टू एटी का फॉर्मूला आएगा तो ए इज जे ओमेगा नॉट। अब जैसे मैंने बताया यहाँ पे माइनस साइन है इसलिए यहाँ पे प्लस आया, यहाँ पे अगर प्लस साइन होता है तो फॉर्मूला ऐसा होगा ई रेस टू प्लस ए टी यू ऑफ टी इट्स फूरियर विल बी 1/j ओमेगा माइनस ए, यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे माइनस साइन आएगा। सेम टेक्निक आई एम यूजिंग, जैसे मैंने बताया यहाँ पे ई रेस टू जे ओमेगा टी से रिलेट कर कोरिलेट कर रहे हैं हम लोग ई रेस टू ए टी, यहाँ पे ए है जे ओमेगा नॉट, तो इसका डायरेक्टली मैं फूरियर लिखता हूँ इट इज 1/j ओमेगा माइनस ए, ए मतलब जे ओमेगा नॉट, ए इज जे ओमेगा नॉट, ये पहले टर्म का आंसर आ गया माइनस। अब देखो दूसरे टर्म के लिए ये डायरेक्ट फॉर्मूला है अपने पास ई रेस टू माइनस ए टी यू ऑफ टी का, डोंट गेट कंफ्यूज, यहां माइनस साइन ऑलरेडी है तो ये भी माइनस साइन है, तो ए का वैल्यू होगा जे ओमेगा नॉट, आंसर क्या है 1/j ओमेगा प्लस ए, तो यहां पे मैं लिखता हूं माइनस 1/j ओमेगा प्लस जे ओमेगा नॉट। अब ये इक्वेशन सिंप्लीफाई करके लिखते हैं, ए बाय टू जे एलसीएम लेना है मतलब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं दिस इनटू वन, मतलब ये आएगा जे ओमेगा प्लस जे ओमेगा नॉट माइनस ब्रैकेट में लिखता हूं मैं ये टर्म इनटू वन आएगा तो जे ओमेगा माइनस जे ओमेगा नॉट डिवाइडेड बाय मल्टीप्लीकेशन ऑफ दिस टू जे ओमेगा माइनस जे ओमेगा नॉट इंटू जे ओमेगा प्लस जे ओमेगा नॉट ये आ जाएगा। अब देखो न्यूमरेटर टर्म पहले सिंप्लीफाई करके लिखते हैं हम लोग, मतलब ये ए बाय टू जे एज इट इज आएगा ए बाय टू जे ब्रैकेट में लिखता हूं, जैसे जे ओमेगा प्लस जे ओमेगा नॉट है एज इट इज रखता हूं जे ओमेगा प्लस जे ओमेगा नॉट, ये माइनस साइन अंदर जाएगा तो आएगा माइनस जे ओमेगा, माइनस माइनस प्लस हो गया प्लस जे ओमेगा नॉट, ये मैं रब आउट कर लेता हूं ताकि लाइक दिस। अब डिवाइडेड बाय ये कैसे सिंप्लीफाई करना है, इसके लिए आइडेंटिटी यूज कर लेंगे हम लोग, ये ए टर्म है ए माइनस बी और यहां पे ए प्लस बी ऐसे होता है तो इसका आंसर आता है ए स्क्वेयर माइनस बी स्क्वेयर, ए मतलब जे ओमेगा बी मतलब जे ओमेगा नॉट, तो यहां पे मैं ये वैल्यू पुट करता हूं ए स्क्वायर मतलब जे ओमेगा ब्रैकेट स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर मतलब जे ओमेगा नॉट स्क्वायर ब्रैकेट स्क्वायर। अब ये और सिंप्लीफाई करते हैं, एक आइडेंटिटी आप लोगों को याद रखना पड़ेगा, जहां पे भी आप लोगों को जे स्क्वायर आ रहा है वैल्यू ऑफ जे स्क्वायर वैल्यू ऑफ जे स्क्वायर इज ऑलवेज माइनस वन, तो ये पहले मैं सिंप्लीफाई करता हूं ए बाय टू छे, यहां पे देखो ये माइनस जे ओमेगा प्लस जे ओमेगा कैंसिल हो गया जे ओमेगा नॉट प्लस जे ओमेगा नॉट ये आएगा टू जे ओमेगा नॉट डिवाइडेड बाय मैं ऐसे लिखता हूं जे स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर माइनस जे स्क्वायर ओमेगा नॉट स्क्वायर, जैसे मैंने बताया जे स्क्वायर का वैल्यू होता है माइनस वन, पहले ये और सिंप्लीफाई करते ये टू जे कैंसिल हो जाएगा सो इट इज ए ओमेगा नॉट अपॉन जे स्क्वायर मतलब माइनस वन तो ये आएगा माइनस ओमेगा स्क्वायर, यहाँ पे माइनस साइन ऑलरेडी है और ये जे स्क्वायर का माइनस साइन आ जाएगा जे स्क्वायर इज माइनस वन माइनस माइनस बिकम प्लस प्लस ओमेगा नॉट स्क्वायर, तो फाइनल आंसर हम लोग ऐसा लिखेंगे ए ओमेगा नॉट अपॉन ओमेगा नॉट स्क्वायर माइनस ओमेगा स्क्वायर।
this is the Fourier transform of A sin omega naught t. Next problem, obtain Fourier transform of x of t is A cos omega naught t u of t. It is very much similar to the earlier numerical, sirf ye formula alag hai. Ab dekho, like the previous sum, pehle ye सिंप्लीफाई करके लगते हैं, मतलब a बाय 2 लिखता हूं, ये 2 मैंने बाहर लिया, याद रखना यहाँ पे 2j होता है साइन के लिए और यहाँ माइनस साइन होता है कॉस के लिए, यहाँ प्लस साइन है और यहाँ पे सिर्फ 2 है, 2j नहीं है, तो ये a बाय 2 लिखा मैंने, 2 बाहर लिया, ब्रैकेट में लिखता हूँ e रेस टू j थीटा, थीटा मतलब ये वैल्यू ओमेगा नॉट टी लाइक द प्रीवियस सम, सो इट इज e रेस टू j ओमेगा नॉट टी प्लस e रेस टू माइनस j ओमेगा नॉट टी इनटू u ऑफ t. Rest all the things are very much similar to the earlier sum. U of t से हर एक टर्म को मल्टीप्लाई करते e raise to j omega naught t into u of t plus e raise to minus j omega naught t into u of t. वही फॉर्मूला यूज करना है जो अभी अभी हमने डिस्कस किया है, यहाँ माइनस साइन होता है तो यहाँ प्लस साइन होता है, जैसे मैंने अभी बताया इसका आंसर हम लोग ऐसे लिखते हैं j omega plus a. पहले टर्म के लिए a मतलब t के साथ जो है, मतलब फॉर फर्स्ट टर्म a इज j ओमेगा नॉट, ये फर्स्ट टर्म के लिए, सेकंड टर्म के लिए a इज माइनस j ओमेगा नॉट, लेकिन सेकंड टर्म के लिए ये छोड़ दो, सिर्फ पहले टर्म का सोचते, सो इट इज a बाय 2. इसका आंसर देखो यहां पे प्लस साइन है, यहां पे अगर प्लस साइन है तो यहां माइनस साइन आएगा बीच में, तो ये आंसर मैं ऐसा लिखता हूं 1 अपॉन j ओमेगा माइनस, पहले टर्म के लिए a का वैल्यू क्या है, j ओमेगा नॉट प्लस, अब देखो यहां पे माइनस साइन है तो आंसर ये रेडीमेड लिखा है j ओमेगा प्लस a. डू रिमेम्बर ये फॉर्मूला e रेस टू माइनस ए टी के लिए, ऑलरेडी ये माइनस साइन है, तो एग्जाम में कॉमन मिस्टेक स्टूडेंट्स करते हैं कि a का वैल्यू माइनस ले लेते हैं, नो इट्स रॉन्ग, माइनस यहाँ पे भी है माइनस यहाँ पे भी है, तो ए का वैल्यू वही रहेगा, दैट इज जे ओमेगा नॉट, लेकिन इसका आंसर क्या रहा है फूरियर का, जे ओमेगा प्लस ए, मतलब ये आएगा 1 अपॉन जे ओमेगा प्लस जे ओमेगा नॉट. लाइक द प्रीवियस सम टेक एलसीएम, तो ये मैं ऐसा लिखता हूँ ए बाय 2 क्रॉस मल्टीप्लीकेशन जे ओमेगा प्लस जे ओमेगा नॉट प्लस जे ओमेगा माइनस जे ओमेगा नॉट अपॉन जे ओमेगा माइनस जे ओमेगा नॉट, दूसरे ब्रैकेट में जे ओमेगा प्लस जे ओमेगा नॉट. अभी अभी हमने डिस्कस किया ये टर्म कैसे सॉल्व करते हैं डिनोमिनेटर का, इट इज ए माइनस बी दूसरा ब्रैकेट ए प्लस बी, तो इसका आंसर आता है ए स्क्वेयर माइनस बी स्क्वेयर एंड वी हैव डिस्कस्ड जे स्क्वेयर इज माइनस 1. सेम टेक्निक यूज करना है हमें, तो पहले मैं ये न्यूमरेटर सिंप्लीफाई करता हूँ, ये प्लस जे ओमेगा नॉट माइनस जे ओमेगा नॉट कैंसिल हो गया, ये जे ओमेगा और जे ओमेगा 2 जे ओमेगा हो जाएगा, सो ये मैं ऐसा लिखता हूँ ए बाय 2. और देखो जिस स्टेप से हमने फूरियर का आंसर लिखा है वहां से एक सॉफ्ट एफ लिखना है, सो इट इज ए बाय 2 एज इट इज, न्यूमरेटर में आ गया 2 जे ओमेगा अपॉन ए स्क्वेयर माइनस बी स्क्वेयर, मतलब मैं ऐसे लिखता हूँ जे स्क्वेयर ओमेगा स्क्वेयर माइनस जे स्क्वेयर ओमेगा नॉट स्क्वेयर, 2 कैंसिल हो गया तो न्यूमरेटर में आ गया ए जे ओमेगा अपॉन, अभी अभी हमने डिस्कस किया जे स्क्वेयर का वैल्यू माइनस 1 होता है तो ये आएगा माइनस ओमेगा स्क्वेयर, ये माइनस और ये माइनस प्लस हो जाएगा प्लस ओमेगा नॉट स्क्वेयर, क्योंकि जे स्क्वेयर माइनस 1 है और ऑलरेडी यहाँ पे माइनस साइन है, so this answer can be written as a j omega upon omega naught square minus omega square. This is the Fourier transform of a cos omega naught t u of t. Next most important numerical question is obtain Fourier transform of x of t is a sinc of t into capital T. This is not sin, ye sinc hai, sinc. Ab iske liye प्रॉपर्टी यूज करना पड़ेगा, दैट इज नोन एज ड्यूअलिटी प्रॉपर्टी. आई विल टेल यू हाउ टू मेक यूज ऑफ दिस प्रॉपर्टी. पहले ऐसा सोचना है, इससे रिलेटेड कोई स्टैंडर्ड फॉर्मूला है क्या? ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, ये थोड़ा आप लोगों को इनवर्स लग रहा होगा, बट दिस इज द अवेलेबल स्टैंडर्ड फॉर्मूला. जो अवेलेबल है वो पहले मैं लिख के रखता हूं, ए रेक्ट ऑफ टी अपॉन कैपिटल टी, इट्स का फोरियर होता है ए टी सिंक ऑफ F कैपिटल T. अब ध्यान से सुन लो, ड्यूअलिटी प्रॉपर्टी यूज करने के लिए फॉरगेट अबाउट मैथमेटिकल पार्ट, मेक इट सिंपल.
पहले क्या करना है, LHS और RHS इंटरचेंज करना है. मतलब एग्जाम में आप लोग ऐसे लिखोगे, आप यूजिंग ड्यूअलिटी प्रॉपर्टी, यहाँ पे यूजिंग ड्यूअलिटी प्रॉपर्टी लिखोगे, फिर LHS और RHS इंटरचेंज करना है. पहले मैं इंटरचेंज करके लिखता हूँ, AT sinc of FT, its Fourier is A rect of T upon capital T. बट दिस इज नॉट द कंप्लीट ड्यूअलिटी प्रॉपर्टी. मैंने सिंप्लीफिकेशन के लिए पहला ये स्टेप किया, LHS और RHS इंटरचेंज किया. और क्या करना है आप लोगों को, टी और एफ इंटरचेंज करना है. देखो दो स्टेप्स है, LHS और RHS इंटरचेंज करना है, उसके बाद टी एंड एफ शुड बी इंटरचेंज. मतलब LHS में जहां एफ है वहां पे टी लिखना पड़ेगा आपको, तो ये एफ है, इसके बदले में मैं स्मॉल टी लिखूंगा. और यहां पे जहां पे यहां RHS में स्मॉल टी है उसके बदले में एफ लिखना है. बहुत सिंपल है, ड्यूअलिटी प्रॉपर्टी में LHS और RHS इंटरचेंज करना है, उसके बाद टी स्मॉल टी और स्मॉल एफ इंटरचेंज करना है. वो मैंने इंटरचेंज कर लिए. अब ऐसे सोचना है, दिस इज नाउ द स्टैंडर्ड अवेलेबल फॉर्मूला, लेकिन दिया हुआ इक्वेशन ये है ए सिंक ऑफ टी टी. यहां पे देखो ये है सिंक ऑफ टी टी आया है, लेकिन ये कैपिटल टी एक एक्स्ट्रा टर्म है, तो ये कैंसल आउट करने के लिए मैथमेटिकली हम लोग डिवाइड बोथ साइड्स बाय कैपिटल टी, तो इक्वेशन आएगा ए सिंक ऑफ टी टी इट्स फोरियर इज ए बाय टी रेक्ट ऑफ एफ बाय टी. दिस इज द फाइनल आंसर. ये बहुत सिंपल न्यूमरिकल है लेकिन ट्रिकी है, आप लोगों को ड्यूअलिटी प्रॉपर्टी यूज करना है. सो डियर स्टूडेंट्स, इन दिस सेशन आई हैव ट्राइड टू कवर मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूमरिकल्स, taught you how to solve the numericals using properties of Fourier transform and standard formulae. So that's it for today's session. So thank you. Thanks for watching this video.